गाड़ी आ रही है भाई उधर से बड़ी तेज। पीछे ही है भाई अरुण मेरे। भाई अब लोग इधर से हैं, हम सारे निकल रहे हैं। बहुत टाइम से खड़े हैं भाई। पीछे ना एक ग्रुप चल रहा था हमारा, जो मतलब आज आया हुआ था नवा। तो उसमें एक भाई RS है रेड कलर की, उसका बीच में ना क्रैश हो गया था। तो इस करके हम पेट्रोल पंप पे रुके, वो बहुत पीछे थे हमारे से। और यहाँ से भाई हम सारे जो हैं राइड के लिए दोबारा से निकल रहे हैं। तो एक बार भाई ये ग्रुप देखो भाई अपना जो है कितना मतलब बड़ा सा हो गया अब। अन्नू ने बाइक एक्सचेंज कर ली भाई, MT वो चला रहा है। भाई साहब बाइक्स देख रहे हो कितनी सारी आ रही हैं आज। काफला देख रहे हो भाई साहब। भाई मेरे को ना यार वो वाली बाइक चलाने का दिल कर रहा है बहुत ज्यादा। आज भाई अलग ही सीन चल रहा है। मैं भाई स्लो हो गया था ना, पीछे गाड़ियां हैं। भाई मुलाकात हो रही है नवे नवे राइडर्स से। हेलो एवरीवन। भाई साहब इधर रश बहुत है यार, पब्लिक मतलब बहुत थी उधर। देख रहे हो भाई गर्ल राइड देख रहे हो कैसे कर रही है। इन्होंने भाई बाइक्स एक्सचेंज कर ली है, MT चला रही है अब। मेरा नाम नहीं पता, नहीं शायद आदि तो इंस्टाग्राम ID है। भाई ये देखो इधर लॉन्चिंग। भाई अल्टीमेट तो आ रहा यार। वाली बाइक देखो भाई कैसे लेटा रहा हो। मेरा बहुत मन कर रहा है भाई, बट कोई ना, मैं अपनी चलाऊंगा भाई। ओए ला दे एक बार, मैं भी चला के देख लूँ एग्जॉस्ट वाली, एक बार ट्राई कर लूँ। हैं? अरे नहीं, लीन मतलब सही हो रही है। सुन, यहाँ से ना मतलब थोड़ी सी चलाऊंगा मैं, उसके बाद दे दूंगा तेरे को।
चलो इन्नू यही चला तू अभी, मैं नहीं चलाऊंगा, मेरा भी अपनी बाइक चलाओ। बिल्ली पॉपअप नहीं हो रही है यार। भाई साहब लाइनअप देखो एक बार, आप लाइनअप देखो कैसे आ रहे हैं। इधर पे भाई गुंजा दे बाइक, बताओ गुंजा दे सारे। देख रहे हो भाई एग्जॉस्ट राउंड। देख रहे हो कहां पे ट्रैक लगा रहा है। भाई इसको देखो बैठा कैसे। तो भाई लाइनअप देखो एक बार आप, बाइक्स क्या प्यारी लग रही हैं भाई। बिल्ली नहीं उठ रही यार इधर पे ना। मामा रास्ता है भाई इधर बहुत। रमन को देख रहे हो भाई, आओ ना ताओ, बाइक भगाए जाओ भगाए जाओ। और मैं ठीक पीछे अरुण के बना हुआ हूँ भाई। और सबसे आगे चल रहा हूँ भाई मैं अभी ग्रुप में। इधर पे पता है भाई रास्ता ठीक नहीं है, टूटा हुआ है बहुत सारा, तो इस करके ना स्लो ही स्लो चल रहे हैं, ज्यादा तेज नहीं चला रहे हैं। रमन भाई देख रहे हो V3 V3। कहाँ देख रहा है?
गाड़ी आ रही है भाई उधर से बड़ी तेज। पीछे ही है भाई अरुण मेरे। भाई साहब सीन देख रहे हैं यहाँ का क्या हो रखा है। भाई ये वाला कट जो है ना कहीं कहीं बहुत ज्यादा मतलब नैरो है। ये देखो ये वाला कट भी भाई देखो कितना ज्यादा नैरो है। यहाँ पे मैं ना पहली बार आया हूँ तो मतलब उतना पता नहीं है रास्ते का। भाई इतने गड्ढे हैं ना यहाँ पे इस रोड पे, मैं बताऊँ कसम से राइड करने का ना पूरा स्वाद वाला जो फील होता है वो नहीं आ रहा इस रोड पे।